Hey, good evening. This is me, Utkarsh Singh, and you are watching me on my show GM Tara. तो कल मैंने Realme 5 Pro फ़ोन ऑर्डर किया था और वो आज आ चुका है। तो इसको करते हैं अनबॉक्स। ये रहा फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। अब इसको करते हैं अनबॉक्स। कैसे है? ये तो बिल है और ये रहा Realme। ओह माय गॉड, इट्स सो हैवी। Realme 5 Pro vooc Flash 3.0 48 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा। ओके, hey, welcome to Realme family. ओके, ये केस है, फोर्ड कैमरा। नाइस। ये मैनुअल जो कि बहुत ऊपर से नहीं है। ओके, अब ये रहा फ़ोन को भी साइड में रखते हैं। तो ये है USB केबल टाइप सी चार्ज। यार कितना मोटा है ये, वाह। सी या फोकस तो कर रहा है। और ये रहा वूक Realme। आउटपुट 5 वोल्ट 4 एम्पियर, इनपुट 100 to 240 वोल्ट। ओके, इसको रखते हैं साइड में। अब ये रहा, ये है सिम इजेक्टर टूल। यार ये फोकस नहीं कर रहा। अब करते हैं फ़ोन को ओपन। Realme पावर वाइड एंड्रॉयड। रियर कैमरा है 48+8+2+2 मेगापिक्सल और फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल। लेट्स सी क्या साउंड आते हैं। नथिंग। ओके, अब इसको सेटिंग करते हैं जो भी है, और फिर नेक्स्ट क्लिप में आपको कैमरा वगैरह हर चीज़ फीचर वगैरह डिस्कस करेंगे। ओके, नाउ दिस फोन इज़ ऑल सेट। अब इसके देखते हैं सेटिंग वगैरह में जाके क्या क्या है। ये है सेटिंग, साइन इन टू अकाउंट, अबाउट फोन, मॉडल लेस, कलर ओएस वर्जन V6.0, एंड्रॉयड वर्जन 9, प्रोसेसर क्वालकॉम HTM712, octa core, RAM 4 GB। ओके, डिवाइस स्टोरेज 52 GB अवेलेबल, टोटल 64 GB। ओके, एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल जुलाई 5। ये तो इसका सेटिंग वगैरह था। इसके फिंगरप्रिंट काफ़ी तेज़ है, फेस अनलॉक भी इससे काफ़ी फास्ट है। कैमरा, ओके, फोटो,
सिंपल क्लिक किया तो ऐसा आ क्या। So we are talking about this 48 मेगापिक्सल अल्ट्रा कैमरा। सो अभी इसका फ़ोटो लेते हैं। ये रहा क्यों। बढ़िया है। लेट्स सी। तो अभी ये आप देख रहे थे Redmi Note 6 Pro से वीडियो बनते हुए। अब मैं इससे ब्लॉगिंग करूँगा और फिर आपको उसमें इस Realme 5 Pro के कैमरे, इसके साउंड जो रिकॉर्ड होता है वो सब बताऊँगा कैसा है। और या इस ईयरफोन हेडफोन वगैरह क्या क्या रखते हैं वो सारे है। चार्जिंग के लिए स्पीकर और इधर वॉल्यूम अप एंड डाउन। यहाँ पे सिम लगाते हैं, ये पावर ऑन ऑफ। इसमें डुअल नैनो सिम और एक मेमोरी कार्ड का भी ऑप्शन है। काफ़ी तेज है, बढ़िया है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। Subscribe my channel and press the bell icon to get notified when I upload my video. Thank you.